ये लड़की आती है और किन्नर के साड़ी खोल के लैपट लेता है। तभी किन्नर बोलती है, अरे ये क्या कर रहे हो आप? फिर किन्नर बोलती, तुम तो पागल हो गया है क्या? फिर लड़की बोलती है, प्लीज मेरा पति ना मेरे को मारने के लिए मेरे पीछे पड़ा हुआ है, उसको आप कुछ मत बताना। फिर किन्नर बोलती है, आपको हुआ क्या है मैं आपको सब कुछ बता दूंगी बाद में, अभी फिलहाल उसको कुछ मत बताना, पर आपको हुआ क्या है कुछ तो बताओ यार। तभी ये लड़का बोलता, तूने अभी किसी लड़की को जाते हुए देखा है क्या? छोटे छोटे कपड़े पहने थे। फिर लास्ट में किन्नर ने लड़की के साथ जो किया उसे देखने से पहले जो दिन रात मेहनत करता है इस गरीब पापा और माँ के लिए वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें। तभी ये किन्नर बोलती है, छोटे छोटे कपड़े वाली लड़की। मैंने तो नहीं देखा, पार्ट 2 कमिंग सून।